सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। अगर आप भी यूज करते हो मोटो G67 पावर 5G का फ़ोन तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में यहाँ पे साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। एक कम आ रहा है या ज़्यादा आ रहा, सब कुछ इस वीडियो में लाइव प्रूफ सेटअप करके आपको बताने वाले हैं। तो फ़ोन की सेटिंग को ओपन करिए तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। यहाँ ऊपर सर्च बार देखने को मिलेगा, सर्च बार पे आपको क्लिक करना, यहाँ पे मोनो लिख के आपको सर्च करना, खाली MONO मोनो लिखोगे फर्स्ट पे मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे मोनो ऑडियो आप में बंद है तो पहले इसको ऑन कर देना। इसके बाद ये लकीर जो देखने को मिलता है, ये आपको बेटर साउंड का इधर की तरफ ले जाने को मिलता है, लेफ्ट साइड पे ले जाने को मिलता है या राइट साइड पे ले जाने को मिलता है या बीच में करने को मिलता है। कोई भी एक म्यूजिक आप चला लीजिए जहाँ पे आपको बेटर साउंड देखने को मिले, वहाँ पे ले जाके आपको छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ से तो प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। एक सेटिंग और आपको मैं बताने वाला हूँ, 2 बार पूरा बैक आ जाना फ़ोन की सेटिंग में रहना, थोड़ा ऊपर की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे, यहाँ साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन मिलता है, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस, थोड़ा ऊपर की तरफ आप स्क्रॉल कर लेना, नीचे आ जाना है एकदम, यहाँ देखने को मिलता है डोल्बी वाला ये ऑप्शन जो है, इसी वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में अगर डोल्बी ऑप्शन ये जो ऑन है, बंद करना चाहते हैं, कोई भी डिवाइस को पहले अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लीजिए, इसके बाद यहाँ से बंद कर लीजिए, बंद हो जाएगा। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, लाइक कीजिए, शेयर